देखो सर, आपकी गाड़ी की कूलिंग कॉइल ये रही, तो लेके यहाँ से लेके कितने में चली गई इसने क्या ये रही इसकी फिटिंग सारी, सामने कवर रहा इसको सारी फिटिंग रही इसकी, खोल रहा सारी फिटिंग इसकी। ये देखो सर, ये सारी फिटिंग खोलनी पड़ती है। देखो कितनी फिटिंग खोली इसके अंदर के दिखाता हूँ आपको। ये रही पोलो कूलिंग कॉइल चेंज प्रोसेस पूरा। देखो पूरा सारी फिटिंग खोलनी पड़ती है। ये देखिए सारा सामान पड़ा आपका।